बॉटम स्पीकर है। ये देखो भाई, गाड़ी की लुक एक नंबर होगी। ये लगा हुआ है स्पीकर, यही हो, इतनी छोटी मैग्नेट का। भाई आज पहला दिन हुआ है और जब ये चीज़ देखते ना बहुत बुरा लगता है। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो, अनदर व्लॉग। आई होप आप बहुत बढ़िया होंगे। ऐसा आपने लास्ट व्लॉग में देखा होगा भाई, हम आ चुके थे गाड़ी लेके एंड अभी हम जा रहे हैं गाड़ी में टायर इंस्टॉल कराने एज वेल एज इसका सिस्टम अपडेट कराना है, ये वाला। हाँ, तो ये इसमें स्पोक ज़्यादा है बाबा। हाँ, अरे क्या नाम, यहाँ पे भाई 18 इंच के हो गए अपने अलॉय व्हील, ये हो गए 17 इंच के। तो भाई इसमें मुझे एक 17 इंच में प्लाटी का पसंद आया था, एक कौन सा वाला, ये वाला पसंद आया था, स्टार वाला, ठीक है। बट मुझे सबसे बेस्ट जो लगा है वो भैया अभी फिट कर रहा है 18 इंच में, वो देखते हैं, तो वो ज़्यादा बढ़िया लगा है। बाकी टायर अपना योकोहामा का डलेगा 265 कितना है, 260। अच्छा, तो अपना साइज़ है 265 60 R18। तो वो टायर डलवा के देखो, ये भी सेट करते हैं योकोहामा का। उस दिन फॉर्च्यूनर के गिरवाए थे, वे तो सारे के सारे पैकिंग में थे हैं। 285 डलवाया था फॉर्च्यूनर, योकोहामा वो एल्बोसी सीट लगी। तो भाई ये है स्टॉक टायर और ये है अपना लगवाने वाला। तो सोना तो लग रहा है भाई, अब देखो कौन सा लगा हुआ है, फ़र्क तो है टायरों में। गाइस दूसरा है ये 17 इंची प्लाटी का, ये पसंद आया था, इसे अब टायर चढ़वाते हैं इस पर भी 265 और ट्राई करते हैं कि कौन सा बढ़िया लगेगा, इसे भी साइड में खड़ा करेंगे। बाकी स्कॉर्पियो तो भाई बहुत गजब लग रही है अपनी। तो भाई अपने दोनों व्हील लग गए कंपैरिजन के लिए, पापा देख रहे। बाकी मुझे इससे ज़्यादा बढ़िया ये वाला लग रहा है, ये वाला। तो अभी देखते हैं कौन सा वाला चूज़ करता है। कौन सा पसंद है बाबा, कौन सा ठीक लग रहा है? अलग अलग लगवा लो, आगे ये लगवा लो। नहीं, आगे पीछे ऐसा नहीं चलने का यार, पीछे वाला ना, पीछे वाला बढ़िया लग रहा है। भाई अपना कर रहा है बैलेंसिंग, कितना वेट लग रहा, कम ही है, टायर घूम रहा भाई। अपने भाई टायर साइज था और वो अपना टायर साइज है, अब देख लो कितना बड़ा है ना। अरे ये थे अपने कौन से थे, 235 और हम डलवा रहे हैं 265। ये है 65 R17, ठीक है। और वो अपना मैंने तुम्हें बता ही दिया उसका साइज़ क्या है, 200 दिखा भी देता हूँ। तो ये है अपना 65 60 R18। जो रोड जा रही ना पर ये हो बैलेंस रोड, किससे बना है इसका बैलेंस। भाई तुम्हें बताऊँ, टायर डालने के बाद जो लुक आ रही है ना गाड़ी की, वो एक नंबर आ रही है, मज़ा आता है देख के। रात की फुटेज पर भाई अलॉय एक नंबर। अभी दिखाता हूँ मैं और साइड से, ये देखो भाई, गाड़ी की लुक एक नंबर होगी, मज़ेदार। से मगा उतारी हो भाई कवर। तो भाई आज हम वो कराने आए हुए स्पीकर अपना यमुनानगर में। तुम्हें बता दूं तो यमुनानगर आए हुए थे, भैया के पास कार एक्सपर्ट है यहाँ पे, और अपनी गाड़ी बिल्कुल चमचमा के अभी अलॉय डलवाए थे और अभी अपना स्पीकरों का काम चल रहा है और मस्त स्पीकर है। तुम्हें एक बात बता दूं, ये अपना देख लो, मैग्नेट और सब चीज़ें भाई काम कर रहा, बिजी है भाई। यहाँ पे जो हमने सेलेक्ट किए हैं वो एल्पाइन के स्पीकर सेलेक्ट किए हैं। एल्पाइन आप देखेंगे फ्रंट में एल्पाइन
जर्मनी के हैं, मेड इन जर्मनी। और बाकी भैया फिटिंग कर रहे हैं अपनी स्पीकर इसकी। तुम्हें मैं बता दूं भाई, मैं चेंज करा रहा हूँ क्योंकि स्पीकर की जो आवाज़ है ना यार, वो बहुत ही बेकार है। मतलब कि जो मेरी पुराने वाली स्कॉर्पियो थी उसकी आवाज़ बहुत अच्छी थी, बट यहाँ वाली जो ये नई ली है इसकी तो बिल्कुल ही कम स्पीकर है। तो मैं मतलब मैग्नेट का भी दिखा दूँगा, वो मैग्नेट कैसी है, बहुत ही बेकार है। तो अभी एल्पाइन के तो भाई आगे पीछे को आगे कंपोनेंट हो जाएंगे और पीछे भी स्पीकर लगे जाएंगे सब ऊपर में। और अभी मैं एक बार स्पीकर दिखाता हूँ तुम्हें कौन सा लगा हुआ। ये लगा हुआ है स्पीकर, यही हो, इतनी छोटी मैग्नेट का, ख़त्म सा है भाई, बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रही इनमें। तो भाई हमने यहाँ से अपनी सीट हटा दी है। अब यहाँ पे रखा जाएगा एम्पलीफायर, जो है ड्राइविंग सीट के पास, यहाँ एम्पलीफायर रखा जाएगा। भैया पूरी फिटिंग कर रहे हैं अपनी, मस्त फिटिंग करते हैं भाई। आज पहला दिन हुआ है और जब ये चीज़ देखते हैं ना बहुत बुरा लगता है, बट ठीक हो जाएगा ना तो बहुत बढ़िया लगेगा। भैया क्या सिस्टम से सारा निकाल दिया तुमने, प्रॉपर फिट हो गए? ऐसा बुरा सा लग रहा है तो बिल्कुल ही जैसे इसके कपड़े से उतार दियो। फिट हो जाएगा फिर देखना। अच्छा चलो बढ़िया है। यहाँ पर हमने यहाँ पीछे लगवा दिया है, तो अगर जो हमारी कैप्टन सीट है तो यहाँ पे भी पीछे आ जाता है। एम्प का स्पेस काफ़ी है, तो ये बक्सा इसी हिसाब से बनाया हुआ है कि ताकि आपका एम्प जो है फिट आ जाए। और यहाँ पे हमने एल्पाइन के स्पीकर लगवा दिए हैं, ये भी एल्पाइन के स्पीकर है और आगे पीछे सारा एल्पाइन का काम कराया। और ये JBL का वूफर है, ठीक है भाई।